दोस्तों, ये देखो, ये हमारा गांव है और ये धान के खेती हो रहा। हम्म, देख रहे हो। देखो कितना सुंदर नज़ारा है। ये देखो, वो जो देख रहे हो आप लोग, वो कुकुम्बा के खेती है। ये गांव के नज़ारा आप कुछ ऐसे देख सकते हो। कैसे लगा आपको हमारे गांव की ये नज़ारा? ज़रूर कमेंट करके बताइए।